गुरुवार को राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल द्वारा जिला प्रशासन के संयुक्त तत्वाधान में बंधा तालाब पर 2 से 14 जनवरी तक चलाए जा रहे सामुदायिक आपदा प्रशिक्षण कार्यक्रम के तहत मॉकड्रिल का आयोजन किया गया, जहां बच्चों को एनडीआरएफ की टीम द्वारा आकस्मिक आपदाओं के अवसर पर अपनाए जाने वाले तरीकों की जानकारी दी गई। इसके अतिरिक्त उन्होंने बाढ़ की स्थिति में राहत बचाव कार्यों का प्रदर्शन किया, जिसमें उन्होंने डूबते हुए व्यक्ति को बचाने के तरीके, प्रारंभिक उपचार एवं एनडीआरएफ की टीम से संपर्क करने के तरीके के बारे में जानकारी दी।